Hello everyone, welcome to our YouTube channel SSC for Sure Official. This is Admin and today I am going to present you 25 most important questions on Indian history. The probability of these questions in coming examinations is quite very high. So a request to you, if you have yet not subscribed the channel, please do subscribe the channel and hit that bell icon so that you will never miss an update from us. Join us on various social media platforms like Facebook, Twitter, YouTube or Instagram with the same name, SSC for Sure Official. So without wasting your time, starting the video. So this is first in the series. When Mahatma Gandhi was arrested, who among the following took over the leadership of Salt Satyagraha? So what is Salt Satyagraha? When did it commence? You have to know each and every detail about it. So Salt Satyagraha is also known as Dandi March. Dandi March. And it was commenced on 12 March 1932, 6th April 1930. So when Mahatma Gandhi was arrested, this movement was taken over by Abbas Tayyab Ji. So the correct option is Abbas Tayyab Ji. Here it is. Yeah. So moving towards next slide. In which session of the Congress, the demand of Purna Swaraj was accepted as the aim of Congress? So you all know Purna Swaraj was demanded in Lahore session of Indian National Congress, which was on 26th January 1930. So this is also a reason why our constitution came into force on this day, on 1950. So moving towards next question, this is who was the leader of the Bardoli Satyagraha? See, these are the Indian National Movement for the freedom of nation from Britishers. So there are many movements, so Bardoli Satyagraha is one of them. So it was led by Sardar Vallabh Bhai Patel. So what happened in Bardoli Satyagraha? There were famines and floods, but despite of these calamities, the crop was failed. But the British government or the Bombay Presidency government raised tax by 30%. So it led to a mass protest led by Sardar Vallabh Bhai Patel. There are other movement like non-violent civil disobedience movement or non-cooperation movement. So non-cooperation movement was from 1920 to 1922. Next question is, where is Muslim mosque situated where a hair of Paigambar Muhammad Sahib has been preserved? So you can find it on Srinagar. So in the capital city of Indian state Jammu and Kashmir, Srinagar, you will find hair of Muhammad Sahib, Paigambar Muhammad Sahib in Srinagar. So next question is, Noakhali is situated in, there is a spelling mistake, N-O-A-K-H-A-L-I. So it is a place in Bangladesh. So why it is famous? You just go and Google it. There were riots and mass conversions, forced conversions of religions. So you just go and Google it yourself. Next question, what is the correct chronological order of the following Acharyas? So the correct chronological order of the Acharyas were Shankar, then Ramanujan, then Madhav, then Chaitanya. So you can remember it like Shramach. Agar aap Hindi mein bhi tayari kar rahe ho, to aap isko Shramach se yaad kar sakte ho. Aur Sharmach. So aise hi acronym bana karke agar aap yaad karoge, to aapko yaad karne mein kafi aasani rahegi. So I'll carry on with English because there is a complaint from South Indian people that I have to speak in English as well because they need to be understand also. So next question is, Mahatma Gandhi was first arrested during Satyagraha in the year. So Satyagraha Mahatma Gandhi ji ne chalaya tha, to kaun sa year tha jis din wo arrest hue the? So it was year 1908. So in 1908 Mahatma Gandhi was arrested during Satyagraha movement. Next question is, who among the following from the first cabinet of independent India was responsible for mass religious conversions? मास लेवल पे धर्मांतरण, धर्म रूपांतरण के लिए कौन से राजनीतिज्ञ जिम्मेदार थे? तो इसके लिए डॉक्टर बी आर अम्बेडकर का नाम आता है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू हिम हिंदू रिलीजन में शूद्राज या लोअर कास्ट को ज़्यादा ही अजीब तरीके से या इनह्यूमनली ट्रीट किया जाता है, जिस वजह से उन्होंने बौद्ध धर्म को खुद भी स्वीकार किया था और अपने फॉलोअर्स को भी बोला था कि आप बुद्धिज़्म की तरफ जाएँ. सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज, द कैपिटल सिटी डेडो और दो एस्टैब्लिश्ड बाई कुबलाई खान इज सिटुएटेड इन. सो इट इज़ सिटुएटेड इन बीजिंग. नेक्स्ट क्वेश्चन,
विच एमंग द फॉलोइंग क्रोनोलॉजी इज करेक्ट रिगार्डिंग फोर संवतास. सो दिस इज द करेक्ट क्रोनोलॉजी, गुप्ता, देन ग्रिगोरियन, देन हिजरी, देन शक. सो दीज आर द कैलेंडर्स बेसिस ऑफ विच द थिंग्स आर डिसाइडेड. इन हिंदू मैथोलॉजी वी फॉलो विक्रमी संवत, और इन मुस्लिम और इन इस्लाम वी फॉलो हिजरी, एंड लाइक दैट वी इन इंग्लिश वी फॉलो ग्रिगोरियन कैलेंडर एंड शक कैलेंडर. देयर आर मैनी कैलेंडर. सो द करेक्ट ऑर्डर ऑफ क्रोनोलॉजी इज गुप्ता, देन ग्रिगोरियन, देन हिजरी, देन शक. नेक्स्ट क्वेश्चन, द होम ऑफ गार्गी, मैत्री एंड कपिला. सो दीज आर द लीजेंडरी वीमेन फ्रॉम एंशंट इंडिया. यू विल फाइंड इट इन एंशंट इंडियन हिस्ट्री, एंड द करेक्ट ऑप्शन इज मिथिला. सो करेंटली मिथिला इन बिहार स्टेट ऑफ इंडिया. सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज, विच एरिया ऑफ इंडिया वॉज नोन एज अवंतिका इन एंशंट टाइम्स. सो देर वर एंशियंट नेम्स ऑफ द सिटीज लाइक काशी, कांचीवरम और अवंतिका. सो अवंतिका वॉज नेम ऑफ मालवा. करेंटली इट इज इन मध्य प्रदेश. नेक्स्ट क्वेश्चन, वॉट वॉज द बेसिस ऑफ ट्रांसफर ऑफ पावर टू इंडिया इन 15th August बाय. सो इट वॉज द एनिवर्सरी ऑफ द सरेंडर ऑफ जैपनीज आर्मी बिफोर एडमिरल माउंट बेटन. सो यू नो द वर्ल्ड वॉर वॉज गोइंग ऑन. सो ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर, सेकेंड वर्ल्ड वॉर, जापान सरेंडर्ड. सो ऑन दैट एनिवर्सरी इंडिया गॉट इट्स फ्रीडम. नेक्स्ट क्वेश्चन, द सोशल सिस्टम ऑफ हरप्पन्स वॉज फेयरली इगैलिटेरियन. सो एवरीबडी वॉज इक्वल, नोबडी वॉज अपर, नोबडी वॉज लोअर, एवरीबडी वॉज ट्रीटेड एज इक्वल. सो इट वॉज अ फेयरली इगैलिटेरियन सोसाइटी. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग वेदास प्रोवाइड्स इन्फॉर्मेशन अबाउट द सिविलाइजेशन ऑफ द अर्ली वैदिक एज. सो इट इज ऋग्वेद. यू नो ऋग्वेद इज द एंशियंट रिटन डॉक्यूमेंट अवेलेबल ऑन अर्थ. सो ऋग्वेद कंटेन इन्फॉर्मेशन अबाउट अर्ली वैदिक एज. मूविंग टुवर्ड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, द यूनिवर्सिटी विच बिकेम फेमस इन द पोस्ट गुप्ता एरा. सो पोस्ट गुप्ता एरा में कौन सी यूनिवर्सिटी फेमस हुई थी, उसका नाम था नालंदा. इसके साथ ही एक यूनिवर्सिटी और थी, तक्षशिला. इसके बारे में आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए. नेक्स्ट क्वेश्चन, बाण भट्ट वॉज द कोर्ट पोएट ऑफ विच एम्परर. सो हिंदी में काफ़ी लोगों को इनके बारे में पता होगा. बाण भट्ट, इन्होंने कौन सी बुक लिखी थी, उस बुक का नाम क्या था. द नेम ऑफ द बुक वॉज हर्षचरित. हर्षचरित. सो इट कंटेन्स द कैरेक्टर ऑफ हर्षवर्धना. सो ही वॉज द कोर्ट पोएट ऑफ हर्षवर्धना. मूविंग टुवर्ड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, द फर्स्ट इंडियन रूलर हु एस्टैब्लिश्ड द सुप्रीमेसी ऑफ इंडियन नेवी इन द अरेबियन सी वॉज. सो अरेबियन सी में जो सुप्रीमेसी इस्टैब्लिश की थी इंडियन नेवी की, इनका नाम था राज राजा वन. सो राज राजा वन इज द करेक्ट ऑप्शन. मूविंग टुवर्ड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, द मुगल पेंटिंग रीचेस इट्स जेनिथ ड्यूरिंग द रीन ऑफ. तो जेनिथ का मीनिंग क्या होता है. जेनिथ का मीनिंग होता है पीक या चोटी पर. तो किसके टाइम पर मुगल पेंटिंग ऊपर गई थी, उसका नाम था जहांगीर. अकबर का बेटा था जहांगीर. मूविंग टुवर्ड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, परमानेंट रेवेन्यू सेटलमेंट ऑफ बंगाल वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाय. तो परमानेंट रेवेन्यू सेटलमेंट किसने इंट्रोड्यूस किया था, उनका नाम था लॉर्ड कॉर्नवालिस. तो मूविंग टुवर्ड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, द फादर ऑफ एक्सट्रीमिस्ट मूवमेंट इन इंडिया इज. तो एक्सट्रीमिस्ट मूवमेंट इन इंडिया वॉज लेड बाय बाल गंगाधर तिलक. नेक्स्ट क्वेश्चन, थ्रू विच प्रिंसिपल और डिवाइस डिड गांधी स्ट्राइव टू ब्रिज इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज. सो गांधी जी इज एन इंस्टीट्यूशन इन इट सेल्फ एंड ही डिराइव्ड मैनी थिंग्स हाउ टू अपलिफ्ट द पुअर. सो द थ्योरी वॉज ट्रस्टीशिप थ्योरी विच इज द करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन. मूविंग टुवर्ड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, इट इज महात्मा गांधी गॉट हिज इंस्पिरेशन फॉर सिविल डिसोबीडियंस फ्रॉम थॉरियो. सो ही इज द इंग्लिश पोएट. THOREAU. काफ़ी सारी जगह आपको स्पेलिंग मिस्टेक मिलेगी, लेकिन हिंदी में थॉरियो ही लिखा जाएगा. इंग्लिश पोएट थे ये. मूविंग टुवर्ड्स नेक्स्ट स्लाइड, द फर्स्ट इंडियन सेलेक्टेड फॉर इंडियन सिविल सर्विसेज वॉज. सो इनका करेक्ट ऑप्शन है सत्येंद्र नाथ टैगोर. इन्होंने 1863 में इंडियन सिविल सर्विसेज के एग्ज़ाम को पास कर लिया था. इसका गलत आंसर आपको मिलने के पूरे पूरे चांसेस है. सुरेंद्र नाथ बैनर्जी काफ़ी लोग टिक करके आएंगे, जबकि सुरेंद्र नाथ बैनर्जी ने 1869 में पास किया था और इनके साथ एज का कुछ बवाल चला था. तो एज को लेकर के इनके ऊपर केस चला था, उसको इन्होंने बाद में जीता था. दोबारा फिर इन्होंने इंडियन सिविल सर्विसेज एग्जाम पास किया था. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है सत्येंद्र नाथ टैगोर. मूविंग टुवर्ड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, विच स्टेटमेंट ऑन द हड़प्पन सिविलाइजेशन इज करेक्ट. सो सारे के सारे करेक्ट हैं एक्सेप्ट C1. सॉरी, विच सिविलाइजेशन इज करेक्ट. तो करेक्ट है सिर्फ सी वाला, पशुपति वॉज वेनरेटेड बाई देम. सो वेनरेटेड का मीनिंग क्या होता है हिंदी में. वेनरेटेड का मीनिंग होता है पूजा. किसी का नाम नहीं है पूजा, आप ऐसे ही याद कर सकते हो. वेनरेटेड मीन्स किसी का वर्शिप करना. नेक्स्ट क्वेश्चन,
सो दैट्स ऑल फॉर टुडे गाइज. दीज वर द 25 मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन हुज प्रोबेबिलिटी फॉर कमिंग इन रिसेंट एग्जाम इज क्वाइट हाई. सो प्लीज फॉलो दीज क्वेश्चन, डू वॉच द वीडियो ऑन रिपीट एंड लर्न दिस बाई हार्ट. सो दिस इज इट फॉर टुडे. ऑन विच सब्जेक्ट यू वॉन्ट नेक्स्ट क्वेश्चन टू बी अपलोडेड हेयर, जस्ट कमेंट डाउन बिलो. So this is all for today. Thank you. This is Admin SSC for sure official. Hope you liked the video. If you like the video, please do like and share the content among other aspirants. Join us on various social media platforms and we will be happy to keep in touch with you. Thank you. Jai Hind.